अरे यार ठीक से चल, बड़ा बारिश हो रहा है। बड़ा पतला रास्ता है, कहीं गिर ना जाए। अरे अरे यार, गिर गया, बच गया। अरे यार गिर गया। तो आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। फटाफट हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और ये गेम का नाम है ट्रैक्टर पुलिंग गेम, जिसमें तरह तरह के गेम की वीडियो आप तरह तरह के ट्रैक्टर वगैरह खेल सकते हो। गेम बड़ा ही मज़ेदार गेम है। इसमें कुछ समय चलेगा, उस समय के अंदर आपको पूरा गेम कर लेना है, तभी आपका दूसरा लेवल स्टार्ट हो जाएगा। अभी मेरा पहला ही लेवल है।